अरे बाप रे बाप, पापा आप मेरी कुर्सी वाली पेंटिंग को क्यों काट रहे हो? कल सुबह मेरी पेंटिंग कंपटीशन है। अगर आपने मेरी पेंटिंग को काटना बंद नहीं किया तो मैं मम्मी को बता दूंगी और मम्मी आपकी खूब धुलाई करेगी। नहीं नहीं चिंकी बेटी, रुको, मम्मी को मत बताना। मैं तुम्हारी कुर्सी वाली पेंटिंग को काट नहीं रहा, मैं तो बस पेंटिंग के ऊपर का हिस्सा हटा रहा हूँ ताकि तुम्हारी कुर्सी वाली पेंटिंग सबसे ज्यादा सुंदर दिखे और तुम इस कंपटीशन में पहले नंबर पर आ जाओ। पापा, आप बहुत अच्छे हैं और मुझे कंपटीशन में जिताने के लिए इतनी मेहनत कर रहे हो, लेकिन ये जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं वो मेहनती लोगों को सपोर्ट नहीं करते। ये बच्चे तो नाचने वाली लड़कियों को लाइक और सब्सक्राइब करते हैं। अरे चिंकी बेटी चुप हो जाओ, ये नाचने वाली लड़कियों को